परफेक्ट लाइफ जैसा कोई शब्द होता ही नहीं इस दुनिया में। भगवान ने किसी को कुछ दिया तो कुछ छोड़ा तो ज़रूर है, और वो इसलिए नहीं दिया ताकि जो है उसकी थोड़ी बहुत इज्जत करना सीख जाओ। एक अच्छे महंगे चाय का कप इस बात की गारंटी नहीं देता कि इसके अंदर चाय भी अच्छी होगी। उसी तरह अच्छी गाड़ी, अच्छा घर इस बात की गारंटी नहीं देता कि इस घर के अंदर बैठा हुआ आदमी सुखी होगा। इस चीज़ को जिस दिन समझ गए उस दिन आपके आसपास मटेरियल चीज़ें होंगी पर वो आप पे हावी नहीं होंगी।